नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ सिंह सज्जन आपके सामने फिर SBPS वेलनेस का एक बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट लेके आया हूँ कफ डॉग का। और जानते हैं हम उन्हीं से ही, उन्हीं की ज़ुबानी उन्होंने इस्तेमाल किया, कब से ये दिक्कत हो रही थी। क्योंकि हमें जब पता चला था कि बच्चे को खांसी काफ़ी समय से हो रही है, आज उन्हीं के पेरेंट्स से ही, बच्चे से ही जानते हैं कि इसको कितनी रिलीफ है। बेटा आपका नाम क्या है? प्रियांशु सिंह निसार। थोड़ा तेज़ बोलिए। प्रियांशु सिंह निसार। अच्छा, खांसी कब से आ रही थी? यही 2-3 दिनों से आ रही थी। बहुत ज़्यादा आ रही थी? हाँ। काफ़ी तेज था? हाँ। जकड़न था? सिरप भी पिए थे कई? हाँ। पहले सिरप पी चुके हो ना? हाँ। वो भी अंग्रेजी के, ठीक है ना? अभी आपको क्या लग रहा है, फ़ायदा है? हाँ। कितना है? अच्छा। खांसी पूरी बंद है कि अभी भी आ रही है? बंद है। पूरी तरीके से बंद है? अब तो नहीं आ रही है? कितने दिन हो गए इसको लेते हुए? 2 दिन। आप क्या पी रहे हो? आप दिखाएंगे हमारे स्क्रीन पे? आप दिखाइए, ऊपर दिखा दीजिए। क्या है ये? AWPL की कंपनी का कफ डॉग है। अच्छा है। देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, ये कफ डॉग है और ये मम्मी है उनकी बच्चे की ही। मैम, आप क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में? बहुत अच्छी कंपनी है, कंपनी बहुत अच्छी है। अच्छा, इसमें भी और मेरे बच्चे लोगों को बहुत दिन से खांसी आ रही थी, सही हो गई। अच्छा, अगर किसी को कोई तकलीफ हो तो आप बताएंगे इसके बारे में? बताएंगे ना? हाँ, अच्छा, कंपनी के बारे में कुछ कहना चाहेंगे, लोग इस्तेमाल करें या ना करें? बहुत अच्छी कंपनी है। चलिए, जय हिंद दोस्तों। ऐसे ही हम आपको और कई ढेर सारे रिजल्ट देंगे जिनके बारे में आप देखते रहिएगा। और कोई भी प्रॉब्लम हो, लाइफ डिजीज, कोई भी कैसी भी प्रॉब्लम हो, आप संपर्क कर सकते हैं उन सभी लाइफ डिजीज के लिए। थैंक यू। जय हिंद।